हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। जय श्री कृष्णा। आज मैं कोई रेसिपी नहीं बल्कि एक रेमेडी लेके आई हूँ। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है, तो आप ये वीडियो पूरा देखें। ये देखिए, मैंने तेल इसको गरम करने रख दिया है। इसको अच्छे से गरम होने देंगे तेल को। तेल को खूब अच्छे से गरम होने देंगे। हल्का सा धुआं आने लगे इतनी तेज गरम करेंगे हम इसको। ये बहुत अच्छी रेमेडी है बच्चों के लिए, बहुत फ़ायदेमंद है और बहुत जल्दी असर भी करती है। मेरी बेटी को तो असर करती है, इसलिए अक्सर मैं ये रेमेडी बना के रखती हूँ। आप इसको 10 से 12 दिन के लिए अच्छे से बना के रख सकते हैं, तो ये कोई ख़राब नहीं होती। ये मस्टर्ड ऑयल है, ये अच्छे से गर्म हो गया है। अब ये मैंने लौंग ली है एक, ये थोड़ी सी अजवाइन और ये 4 से 5 लहसुन की कली। अब इनको हम डाल देंगे। इनको अच्छे से भूनेंगे हम जब तक ये थोड़े काले से ना हो जाए। अच्छे से भूनना है हमें इसको, और फिर ठंडा करके छान के एक जार में रख लेंगे। बस अब मैं गैस बंद कर रही हूँ। ये भुन गया है अच्छे से, क्योंकि अभी तेल गर्म है तो ये और भुन जाएगा इसी में। ये मेरी बेटी को बहुत फ़ायदा देती है। अभी उसको थोड़ा सर्दी जुकाम हो रहा है, तो मैं इसलिए ये बना रही हूँ। आप भी बनाएं और एक बार मुझे बताएं आपका रिजल्ट कैसा रहा। ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है। ये देखिए, तेल अच्छे से हो गया। अब मैं इसको एक छलनी की हेल्प से छान लूँगी। आप इसको ठंडा भी छान सकते हैं, गरम भी। मैं वीडियो दिखा रही हूँ इसलिए मैं अभी आपको गरम गरम छान के दिखा रही हूँ, और मैं अप्लाई भी करके दिखाऊंगी। ये मैंने तेल अच्छे से छान लिया है एक छलनी की हेल्प से। अब मैं इसको अपनी बेटी के अप्लाई करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये तेल मैं अप्लाई करूँगी अपनी बेटी के पैरों पे और हाथों पे। पहले मैं पैरों पे अप्लाई कर रही हूँ, और ये लगा के आप इसको सॉक्स पहना दें, जिससे बच्चों को अच्छे से हीटिंग मिले, गर्मी मिले। और ऐसे ही मैं हाथों पे भी लगा के इसको मिटन पहनाऊँगी। मेरी बेटी अभी 1 मंथ की है, और मैं ये दूसरी बार इसको रेमेडी को लगा रही हूँ। ये बहुत इफ़ेक्टिव है। मैंने एक बार पहले भी लगाई थी तो बहुत अच्छे से असर किया था। ये मैं अपने बेटे को भी लगाती थी पहले, अब मैंने अपनी बेटी के लिए बनाई है। तो अब मैं इसको मिटन पहना के इसको मैं सुला दूँगी। सुलाने से आप हो सके तो जब आप अपने बच्चे को सुलाने जा रहे हो तभी ये लगाएं, तो ये ज़्यादा फ़ायदा देगी। ये देखिए, मेरी बेटी सो गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।